أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار الرعد آية 23 گزشتہ جمعے پہ جو رمضان سے پہلے جمعہ تھا میں نے جماعت کو کچھ نصائح کی تھی کہ رمضان مبارک میں خصوصیت کے ساتھ ان امور کی طرف توجہ کریں. یہ آیت جو میں نے تلاوت کی ہے یہ اس خطبے کا بہترین عنوان بن سکتی تھی, اور حقیقت میں رمضان مبارک میں خصوصیت کے ساتھ جو پروگرام پیش نظر رہنا چاہیے وہ اس آیت میں تمام تر پیش کر دیا گیا ہے. اور ہر رمضان کا یہ عنوان بہترین, یہ آیت بہترین عنوان بن سکتی ہے. ویسے تو مومن کی زندگی کا خلاصہ یہی ہے جو اس آیت میں بیان کیا گیا ہے, لیکن رمضان میں چونکہ خصوصیت کے ساتھ ہر نیکی اپنے عروج تک پہنچتی ہے یا توقع کی جاتی ہے کہ ہر مومن اپنی ہر نیکی کو رمضان مبارک میں عروج تک پہنچانے کی کوشش کرے گا, اس لیے خصوصیت کے ساتھ اس آیت کے مضمون کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے. تقویٰ کی جو اعلی تعریف میں نے جماعت کے سامنے رکھی تھی وہ بھی اس آیت میں مذکور ہے, یعنی والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم, کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی محبت کی خاطر صبر کرتے ہیں. یہاں اگرچہ تقویٰ کا نام نہیں لیا گیا مگر تقویٰ کے نتیجے میں ہی وہ اعلی درجے کا صبر حاصل ہوتا ہے جس کا یہاں ذکر فرمایا گیا ہے. چنانچہ بعض قرآن کریم کی اور آیات میں اسی مضمون کو تقویٰ کا نام لے کر بھی بیان فرمایا گیا. خدا کی رضا کی خاطر اس کی محبت میں صبر کرتے ہیں, یہ ہے اس آیت کے مضمون کا آغاز. صبر کیا ہے؟ صبر کا مضمون اسلامی اصطلاح میں بہت وسیع ہے, اس پر پہلے بھی میں بارہا روشنی ڈال چکا ہوں کہ اس میں صرف تکلیف کے نتیجے میں خاموشی اختیار کر لینا اور واویلا نہ کرنا مراد نہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کے مطابق جو قرآن سے ماخوذ ہے, صبر نیکیوں پر استقامت اختیار کرنے کو کہتے ہیں. جس اچھی چیز پر ایک دفعہ ہاتھ ڈال بیٹھیں اس کو نہیں چھوڑنا, اور کسی قیمت پر بھی حاصل شدہ نیکیوں سے منہ نہیں موڑنا. اس کا صبر سے کیا تعلق ہے؟
अच्छी चीज जिसको इंसान इख्तियार कर ले उसे आखिर क्यों छोड़े और उसके छोड़ने को सब्र क्यों कहा गया, बेसब्री क्यों कहा गया, इसकी दो वजूहात हैं। अव्वल तो ये कि नेकी बाहर सूरत अच्छी जरूर होती है, लेकिन नेकी को कायम रखने के लिए कुछ मेहनत भी करनी पड़ती है। इंसान का सफर या बुलंदी की तरफ हो सकता है या ढलवान की तरफ। ढलवान की तरफ सफर के लिए इंसान को किसी मेहनत की जरूरत नहीं, लेकिन बुलंदी के सफर के लिए मेहनत की जरूरत है। और जो बुलंदी भी इंसान हासिल कर ले उसे कायम रखने के लिए भी एक मेहनत की जरूरत होती है। तो इसलिए नेकियों के साथ सब्र के मजमून को हर जगह कुरान करीम ने बांधा है। दूसरी वजह यह है कि जो लोग इनफरादी तौर पर कोई अच्छी चीज, अच्छी आदत इख्तियार करते हैं, उनको दुनिया उस अच्छी आदत से बाध रखने की कोशिश नहीं करती। दुनिया एक आम इंसान की इनफरादी नेकी के खिलाफ कोई मुखालफत की मुहिम शुरू नहीं करती, लेकिन जो नेकी अल्लाह की खातिर इख्तियार की जाए उसकी एक नुमाया पहचान यह है कि उस नेकी के मुकाबले पर दुनिया उसके पीछे पड़ जाती है नेकी इख्तियार करने वाले के, और पूरा जोर लगाती है कि किसी तरह वो उस नेकी से हट जाए। मसलन ये ऐलान कि खुदा एक है, ये एक बहुत ही अच्छा और प्यारा ऐलान है और किसी दूसरे को तकलीफ नहीं देता। कम से कम इसकी जात में कोई ऐसी बात नहीं जो किसी को तकलीफ दे सके। अगर किसी का अकीदा है कि खुदा ज्यादा हैं और कोई शख्स ये कहे कि खुदा एक है, तो फितरतन और तबन उसको तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, क्योंकि जिसके पास ज्यादा है वो ज्यादा पर खुश होगा। अगर वाकईतन ज्यादा हैं और कोई एक पर राजी होता है तो वो दूसरा उसे बेवकूफ समझेगा, महरूम समझेगा, ये समझेगा कि वो तो हैं तो बहुत ज्यादा, ये बेवकूफ एक ही पर राजी हो गया है। लेकिन उस पर गुस्सा आने की कोई वजह नहीं। बहरहाल तमाम नेकियों में सबसे ज्यादा बुनियादी नेकी अपने खालिक के वजूद का एतराफ और ये ऐलान है कि हमारा एक खालिक और मालिक मौजूद है, और फिर ये ऐलान कि वो एक ही है, उसी से सारी ताकतें, हर किस्म की दुई फूटती है और रफ्ता रफ्ता एक अनगिनत जहान दिखाई देने लगता है। लेकिन बुनियादी तौर पर, आखिरी नुक्ते के तौर पर, हर चीज एक ही मंबा, एक ही सरचश्मा से फूटती है। ये है तौहीद का ऐलान। लेकिन आहज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इस ऐलान की कितनी सजा आपको और आपके गुलामों को दी गई, और ये कोई नई कहानी नहीं थी। अजल से जब से यह ऐलान हुआ है ये सजा दी जाती रही है, और जब भी ये सजा दी जाती है उस वक्त आप तलाश करें तो कुर्ब नबूवत का जमाना होगा। उस वक्त ये सजा क्यों दी जाती है, बीच के जमाने में ये सजा क्यों खत्म कर दी जाती है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि ला इलाहा इल्लल्लाह तो वही रहता है, लेकिन इब्तगा वजहिल्लाह का मजमून उसमें से गायब हो जाता है। बाज़ोकार कुर्ब नबूवत के जमाने में जब इंसान ला इलाहा इल्लल्लाह का ऐलान करता है तो अल्लाह की मोहब्बत की बिना पे ऐसा कर रहा होता है, खालिसतन खुदा की रजा की खातिर ऐसा करता है। उस वक्त खुदा ताला की तकदीर उसे इब्तला में डालती है, उस वक्त उसकी मोहब्बत और उसके खलूस की आजमाइश की जाती है, परखा जाता है कि वाकईतन वो अपने अकीदे में सच्चा था भी कि नहीं। लेकिन अगर यह ऐलान रस्मन होना शुरू हो जाए, अगर इसका दिल के जज्बात से कोई ताल्लुक न हो, खुदा की रजा हासिल करने की खातिर नहीं बल्कि इसलिए कि विरसे में यह ऐलान मिला है, कोई शख्स यह ऐलान करता रहे तो आप देखेंगे कि उसकी कोई मुखालफत नहीं होती। चुनांचे उम्मत मोहम्मदिया में सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वसल्लम
दो ही जमाने हैं जिनमें इस ऐलान की मुखालफत की गई है। एक अव्वल जमाना यानी हजरत अकदस मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का आगाज और फिर कुछ अरसा तक उसके बाद, और एक वो जमाना जिससे जो हमें नसीब हुआ जिसमें फिर ये मुखालफत शुरू हुई। ये जरूरी नहीं है कि जब मुखालफत खत्म हो जाए इस मौजू पर तो गोया ये ऐलान है कि इस ऐलान के साथ जो दिली वाबस्तगी थी वो भी खत्म हो चुकी है। हां हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके गुलामों ने यह ऐलान खालिसतन वजहिल्लाह के लिए किया, अल्लाह के चेहरे की अल्लाह के की रजा की खातिर किया, और उसके नतीजे में मुखालफत शुरू हुई, लेकिन वो मुखालफत रफ्ता रफ्ता दब गई और गायब हो गई, क्योंकि इसी ऐलान की बरकत ने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके गुलामों को गलबा अता फरमा दिया। बस मुखालिफ की मुखालफत क्योंकि तकवा पर मबनी नहीं होती, वो गल्ब उस वक्त तक मुखालफत करता है जब तक उसे गलबा नसीब हो, जब कमजोरी की हालत में चला जाए तो वो मुखालफत को छोड़ देता है। इस वजह से कुछ अरसे के बाद मुखालफत तो दब जाती है, लेकिन ये मतलब नहीं कि उसके साथ ही अल्लाह की मोहब्बत और उसकी रजा भी मिट जाती है। इसलिए एक लंबे अरसे तक ये मजमून चलता है, लेकिन जब मैं कहता हूं कि बाद में ये मुखालफत खत्म हो जाती है तो मुराद ये है कि दरअसल एक नबूवत से दूरी के बाद चंद नस्लों के बाद यही ऐलान एक रस्मी ऐलान बन जाता है, और जब यह रस्मी ऐलान बनता है फिर किसी मुखालफत की वैसे ही जरूरत बाकी नहीं रहती। और उस दौर में भी जब कभी इनफरादी तौर पर कोई इश्क के नतीजे में यह ऐलान करे तो उसकी फिर मुखालफत शुरू हो जाती है। चुनाचे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अहमदियत की तारीख तक अगरचे मुहिम के तौर पर आपको दरमियान में ये ला इलाहा इल्लल्लाह के खिलाफ मुहिम नजर नहीं आएगी, लेकिन इनफरादी तौर पर अल्लाह की मोहब्बत का दावा करने वाले, खुदा के इश्क का गीत अलापने वाले, खुदा को एक कहने वालों के खिलाफ आपको बारहा मुखालफत की लहरें उठती हुई दिखाई देंगी, जिन्होंने वक्तन फवक्तन उम्मत मोहम्मदिया में बहुत ही तकलीफ दे अबवाब का इजाफा किया है। लेकिन दूबदू लड़ाई ला इलाहा इल्लल्लाह के ऐलान के साथ वह कौम दो हिस्सों में बढ़ चुकी हो, एक वो जो इसको मिटा के छोड़ेगी इस ऐलान को, और एक वो जो इसकी हिफाजत के लिए हम वक्त मुस्तैद और तमाम जान के साथ मुस्तैद रहेगी। ये वो नुमाया पहलू है जो नबूवत के साथ ताल्लुक रखता है और इसकी बुनियाद अल्लाह की मोहब्बत के साथ मोहब्बत में है। रजाए बारी ताला की खातिर जब भी कोई नेकी इख्तियार की जाएगी उस वक्त उसकी मुखालफत जरूर होगी। बस आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुसलमानों की हर नेकी का इम्तिहान था। मैंने एक मिसाल के तौर पर बुनियादी नेकी का जिक्र किया है, मगर ये मुराद नहीं है कि सिर्फ इसी की मुखालफत होती है। हर नेकी जो दौरे नबूवत में की जाती है उसकी मुखालफत होती है। हर हरकत जो इंसान खुदा की रजा की खातिर करता है उसकी मुखालफत होती है। चुनांचे कुरान करीम ने एक और आयत में इस मजमून को बयान फरमाया कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम जिनका उठना बैठना ओढ़ना बिछौना सब खुदा के लिए हो चुका था, उनका तो ये हाल हो चुका है कि वो जब कदम उठाते हैं बाजारों में तो उन कदमों को भी नफरत से देखा जाता है। कोई ऐसा काम नहीं है जो वो करते हो जिसकी मुखालफत न होती हो। इसलिए ये आयत रखी गई ताकि ये बताया जाए कि वो लोग जो खुदा के हो जाते हैं उनका हर फेल नेकी बन जाता है, और खुदा की खातिर जब नेकियां अख्तियार की जाती हैं तो उनकी मुखालफत एक लाजमी चीज है। लाजमन दुश्मन उन नेकियों को मिटाने की कोशिश करता है। इसलिए वो नेकी जो लिल्ला हो उसके साथ सब्र का मजमून एक जुज़्वे ला यनफक है, ना टूटने वाला एक मजमून है जिसे कभी आप अलहदा नहीं होते देखेंगे।
तभी खुदा तआला फरमाता है वल्लज़ीना सबरू इब्तिगा वजह रब्बिहिम, वो लोग जिन्होंने अल्लाह के मुंह की खातिर, जिस तरह हम उर्दू में भी कहते हैं उसके मुंह की खातिर मुराद है उसकी रजा की खातिर, उसके प्यार के नतीजे में उसकी मोहब्बत की वजह से कुछ नेकियां इख्तियार की हैं या करेंगे, उनको लाजमन सब्र के साथ आरास्ता होना पड़ेगा या सब्र के हथियारों के साथ हथियारबंद होना पड़ेगा, वरना उनके लिए ये सफर मुश्किल हो जाएगा। बस हकीकत यह है कि मोहब्बत का सफर बज़ाहिर आसान दिखाई देता है और कई पहलुओं से बहुत आसान भी है, लेकिन मोहब्बत का सफर मुश्किल भी बहुत होता है। इस पहलू से बहुत आसान है कि सिवाय इसके कि अल्लाह की मोहब्बत की खातिर तकवा और नेकी इख्तियार किए जाएं, तकवा और नेकी अपनी जात में बहुत मुश्किल हो जाते हैं। बस वही मज़मून है कि हमारे वास्ते राह अदम यूं भी है और यूं भी, किसी पहलू से देखें तो सब्र की जरूरत बहरहाल में पेश आती है। अल्लाह की मोहब्बत के बगैर खुश्क दीन को इख्तियार करना एक बहुत ही मुसीबत है, जिंदगी अजाब बन जाती है। और अल्लाह की मोहब्बत के बगैर अगर खुश्क दीन विरसे में मिल जाए तो उसे इख्तियार करना मुश्किल तो नहीं होगा, लेकिन वो दीन बेमानी हो जाएगा। जो आदतन मिला हो, जो विरसे में मिला हो, जो परेड की तरह इंसान कर रहा हो, जिसका रूह से कोई ताल्लुक ना हो, उस दीन का होना ना होना बेमानी है। लेकिन अगर कोई बेदीन हो और दीन की तरफ सफर शुरू करे, उसके लिए दो ही रास्ते हैं, या तो मोहब्बत के नतीजे में ऐसा करेगा या जोर लगाकर अपनी दिमागी कुव्वतों से काम लेकर अपने ऊपर पाबंदी आयत करेगा। जो दिमागी कुव्वतों से काम लेकर पाबंदी आयत करता है, नसीहत को नसीहत समझकर जबरदस्ती अपने आमाल में तब्दीली चाहता है, वो जानता है कि छोटी सी छोटी बदी छोड़ना भी और छोटी सी छोटी नेकी को इख्तियार करना भी कितना मुश्किल काम हो जाता है। पूरी जिंदगी को तब्दील कर देना जबरदस्ती महज दिमागी ताकत से कोई आसान काम नहीं है, लेकिन यह काम आसान हो जाता है अगर इश्क के नतीजे में हो, अगर मोहब्बत और प्यार की बिना पर हो, तो कितना ही मुश्किल मरहला हो वो आसानी से तय हो जाता है, क्योंकि इश्क में एक दीवानगी पैदा होती है, उस दीवानगी के नतीजे में मुश्किलात आसान होती चली जाती हैं। तो एक तरफ इश्क एक मुश्किल को आसान कर रहा होता है, दूसरी तरफ इश्क ही के नतीजे में कुछ मुश्किलात पैदा हो रही होती हैं, अंदरूनी मुश्किलात हल हो रही होती हैं और बैरूनी मुश्किलात बढ़ रही होती हैं। हकीकत में इश्क अल्लाह का हो या दुनिया का हो, हर जगह इश्क के साथ एक सब्र और एक मुश्किल का मफहूम एक फितरी ताल्लुक रखता है। चुनांचे एक शायर ने इस बारे में कहा कि अला या अय्युह साकी अदिर कासम व नाविलहा, कि इश्क आसान मुदव्वल वले उस्ताद मुश्किल हा, कि ऐ साकी प्याल जाम को हरकत दो और प्यासों तक पहुंचाओ उस जाम को, क्योंकि वो आशिक जो तेरी मजलिस में बैठे हैं उनको बज़ाहिर इश्क देखने में आसान नजर आया था, वले उस्ताद मुश्किल हा, इश्क शुरू में तो आसान दिखाई दिया था, अब पड़ गया है तो बहुत ही मुश्किल दिखाई देता है, शराब की ताकत के बगैर गुजारा नहीं है कि इस मुश्किल को इंसान बर्दाश्त कर सके। शराब के प्याले में गम डुबोएं तो फिर हम जिंदा रह सकते हैं, वरना और कोई सूरत दिखाई नहीं देती। अल्लाह ताला की मोहब्बत में भी एक प्याला चलता है और वह गर्दिश में आता है, मगर वो खुदा की मोहब्बत ही का जाम है, खुदा की मोहब्बत ही की मैं है जिसमें अपने आप को डुबोना पड़ता है। निहां हम हो गए यारे निहां में, ये वही मजमून है कि जितना ज्यादा खुदा के इश्क में तकलीफ पहुंचती है उतना ही खुदा के इश्क में गर्क होना पड़ता है, और वो मैं है जो आपको दुनिया के गमों से निजात बख्श सकती है। बस कुरान करीम ने जब फरमाया वल्लज़ीन सबरू इब्तिगा वजह रब्बिहिम, तो इब्तिगा वजह रब्बिहिम कहने से पहले सब्र का मजमून बयान फरमाकर खूब मुतनब्बे कर दिया
कि अल्लाह की मोहब्बत का दावा लेके उठे हो, खुदा की मोहब्बत के नतीजे में अपनी सारी जिंदगी को एक नया रंग देने का फैसला कर चुके हो, इसलिए हम तुम्हें मुतनब्बे करते हैं कि इसके लिए सब्र जरूरी है। सब्र के बगैर तुम इस मुश्किल राह को हल नहीं कर सकोगे। व अकामुस्सलात व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन, ये सारा काम आसान हो जाएगा अगर खुदा की मोहब्बत के नतीजे में तुम शुरू करोगे और अगर सब्र की सिफात से मुज़य्यन होगे। अकामुस्सलात, फिर तुम नमाजें भी कायम कर सकोगे और करोगे। वानफकू मिम्मा रज़क़नाहुम, ऐसे लोग वो हैं जो नमाजों को कायम करते हैं और फिर खुदा की राह में खर्च करते हैं। सिर्रम व अलानियतन, खुलम खुला छुप छुप कर भी और अलानिया भी। व यदराउन बिल हसनतिस्सैया, और फिर वो हसना के जरिए, नेकियों के जरिए अपनी बुराइयों को दूर करना शुरू कर देते हैं। उलाएका लहुम उकबद्दार, यही वो लोग हैं कि अंजाम उन्हीं का ठीक होगा, अंजाम कार वही लोग गालिब आएंगे। ये जो आखिरी टुकड़ा है आयत का, इसने बताया कि मोमिन के जहाद का तमाम तर राज, मोमिन के जहाद की कामयाबी का तमाम तर राज उन सिफात में है जो इससे पहले बयान की गई हैं। सब्र की आदत, रज़ाए बारी ताला खुदा की मोहब्बत के नतीजे में सब्र करना, इकामत सलात यानी इबादतें अदा करना, खुश की बातें नहीं बल्कि ऐसी इबादतें जो मोहब्बत इलाही के नतीजे में हों और मोहब्बत इलाही को फरूग देने वाली हों। अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम, निफाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करना लेकिन रस्मन नहीं या दिखावे के लिए नहीं बल्कि खुदा की मोहब्बत के नतीजे में। यही वजह है कि अलानियतन से पहले सिर का लफ्ज रख दिया। मोहब्बत के नतीजे में अगर खर्च करता है तो दुनिया को पता लगे या ना लगे, किसी के इल्म में आए या ना आए, उसको कतन इस बात की परवाह नहीं होती क्योंकि जिसकी खातिर खर्च कर रहा है उसके इल्म में आना जरूरी है। इसलिए फरमाया रज़क़नाहुम सिर्रन, उनका मख्फी खर्च करना इस बात का सबूत है कि इब्तगा वजहिल्लाह उन्होंने ऐसा काम किया था, खुदा के की रजा की खातिर उसके मुंह के लिए उन्होंने खुदा की राह में खर्च किया था। लेकिन सिर्रन महज जरूरी काफी नहीं हुआ करता, बसा औकात कौम में खर्च की रूह जिंदा रखने के लिए अलानिया भी खर्च करने पड़ता है और अलानिया एक दूसरे से आगे भी निकलना पड़ता है। लेकिन वो लोग जो सिर्रन खर्च करने के आदी हों, अगर वो अलानिया भी करें तो कोई हर्ज की बात नहीं क्योंकि उनका मख्फी तौर पर खुदा की राह में खर्च कर देना उन्हें सबात कदम बख्श देता है, उनकी नेकियों को कायम कर देता है और उनके लिए खतरा कोई नहीं रहता। लेकिन जो अलानियतन ही करें सिर्फ, उनकी हालत खतरे में है क्योंकि उनके इश्क के मुतल्लिक यकीनी तौर पर नहीं कहा जा सकता, यानी उनके अमल के मुतल्लिक यकीनी तौर पर नहीं कहा जा सकता कि ये इश्क इलाही के नतीजे में था या किसी और वजह से। इसलिए कुरान करीम की फसाहत और बलागत का ये कमाल है, इस मजमून को मुसलसल कदम ब कदम और खोलता चला जाता है और अंदरूनी रवाबित ऐसे हैं जो एक मजमून के एक हिस्से को दूसरे से मिलाते हैं और आपस में कोई तजाद नहीं। सिर्रम व अलानियतम व यदराउन बिल हसनतिस्सैया, और ये लोग हसना के जरिए बुराई को मिटाते हैं, बुराई से दुश्मनी फी जाते ही इनकी मुआशरे की इस्लाह का मुहर्रिक नहीं बनती बल्कि नेकी से मोहब्बत वो मुहर्रिक बनती है। अब देखें यहां हसना को पहले जिक्र फरमा के उसी मजमून को किस तरह मुसलसल एक ना टूटने वाले राब्ते के साथ बयान फरमाया है, क्योंकि मोहब्बत इलाही इनकी हर हरकत और हर सुकून
के पीछे कार फरमा कुव्वत है, इसलिए ये जब मुआशरे की इसलाह करते हैं तो नेकी की मोहब्बत की खातिर करते हैं, ना कि बुराई को मिटाने का कोई दावा है कि हम बुराइयां बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम उनको मिटा के छोड़ेंगे। और ये अजीब बात है कि कुरान करीम ने जहां जहां भी इस मज़मून को बयान फरमाया है वहां हसना को पहले रखा है और सैया को बाद में रखा है। इल्ला माशाल्लाह बाज और मकासिद को बयान करने की खातिर एक दो जगह सैया का जिक्र पहले आया है, लेकिन वो मज़मून अलग है। तो बहरहाल यहां मुराद ये है कि मोमिन की जिंदगी मुस्बित चीजों पर मबनी होती है, क्योंकि उसके नेकी अल्लाह की मोहब्बत के नतीजे में है। जिसकी नेकी मुस्बित मुहर्रकात की बिना पर कायम हो, उसका हर फेर, उसकी हर हरकत और उसका हर प्रोग्राम अपनी जात में मुस्बित पहलू रखता है और मनफी पहलू नहीं रखता। अलावा जी इसके मैं बयान कर चुका हूं कि अगर सैया को मिटाने का दावा लेकर फिर सिर्फ कोई कौम उठे तो उसके नतीजे में तखरीबकारी तो हो सकती है, लेकिन दुनिया का बेहतर नक्शा नहीं बन सकता। अल्लाह ताला ने हसना को पहले रखकर यह बयान फरमाया कि अगर तुम्हारे पास कोई मुस्बित चीजें हैं दुनिया को देने के लिए, तो इस तरह आप बुराइयां दूर करो कि हर बुराई के बदले कोई अच्छी चीज आ जाए। महज बुरी चीज को मिटाने का दावा लेकर उठोगे तो हो सकता है जो कुछ दुनिया को हासिल है उससे भी उसको महरूम कर दो। एक खंडर किसी को बुरा लगता है कई पहलुओं से, उसकी इमारत की शक्ल या वैसे इस ख्याल से कि यहां चोर भी छुप सकते हैं, यहां कीड़े मकोड़े भी बैठे हुए हैं, यहां जंगली जानवर भी आ जाते हैं। उस खंडर को मिटाने के लिए दो तरह के प्रोग्राम हो सकते हैं। एक ये कि उस खंडर को मिटाकर उसकी जगह उससे बेहतर इमारत बनाई जाए, और एक ये कि बस बुराई से नफरत है, हमने खंडर को मिटा के छोड़ना है। बसाओकात ये दूसरा प्रोग्राम इंसान को आम फायदों से भी महरूम करता चला जाता है। खंडर के कुछ न कुछ फवायद भी होते हैं, कुछ न कुछ तो वो बाज गरीबों के लिए पर्दे का मूजी बन जाता है, उनके सर पर साया कर देता है, जंगली जानवर भी उसमें पना लेते हैं, उनका भी तो आखिर पना का हक है। तो खंडर खा कैसा भी हो, बदनुमा हो, कुछ न कुछ फायदा पहुंचा रहा है। इसी तरह मजाहिब हैं, मजाहिब के भी खंडर चले आ रहे हैं। एक मोमिन जो जाहिल हो कुरान करीम से, मैंने बज़ाहिर मोमिन हो लेकिन हकीकत में मोमिन ना हो, कुरान करीम के मारिफ से ना वाकिफ हो, वो ये कह सकता है कि वो मजहब हमें बड़ा बुरा लगता है क्योंकि असल नहीं रहा। असल इमारत जो तामीर की गई थी वो बहुत खूबसूरत थी, इसलिए हमारा हक है कि इसको मिटा दें। कुरान करीम उसको ये हक नहीं देता। वो कहता है खंडर है तो है, लेकिन तुम तब मिटा सकते हो अगर इन लोगों के दिल में पहले इस्लाम तामीर करो। अगर इस्लाम की इमारत बनाते चले जाओ तो ये खंडर खुद ब खुद मिटते चले जाएंगे। नेकी के बदले बुराई दूर करो। फिजाते ही बुराई दूर करना तुम्हारा मशगला नहीं, ना ये तुम इस खातिर तुम पैदा किए गए हो, लेकिन हां हर बुराई के बदले एक नेकी रख दो, हर बदजेब चीज के लिए की बजाय एक हुस्न अता कर दो उस मुकाम को जहां कोई बदजेब चीज दिखाई दी थी, तो ये तुम्हारी शान के मुताबिक है। और फरमाया अगर अल्लाह की मोहब्बत के नतीजे में तुम नेकियां अख्तियार करते हो तो लाजमन तुम्हें यही तरीके अख्तियार करना होगा। यदरऊन बिल हसनत सैया उलाएक लहू मुकबदार, ऐसे लोग ही हैं जो लाजमन अंजाम का गालिब आने वाले हैं। इस वक्त जमात अहमदिया बिल अमूम ऐसे दौर में दाखिल है जहां इस आयत में बयान करदा सिफात जो मोमिनों में होनी चाहिए वो अल्लाह ताला के फजल के साथ जमात में न सिर्फ मौजूद हैं बल्कि और ज्यादा नुमाया होती चली जा रही हैं, जिला पकड़ रही हैं। वजह यह है कि इस आयत में जो मनफी सिफात बयान हुई हैं, यानी जो खूबियां हैं उनके बरक्स जो चीजें उन खूबियों के मुकाबले पर सफारा हुआ करती हैं, वो भी आज अहमदियत के दुश्मन में पहले से ज्यादा जोर पकड़ रही हैं और शिद्दत अख्तियार करती चली जा रही हैं।
گویا کہ حق اور باطل ایک دفعہ پھر ایک بہت ہی بڑے مارکے میں سفارا ہو چکے ہیں، جس کا جن مارکوں کا نتیجہ زندگی اور موت ہوا کرتا ہے، زندگی یا موت ہوا کرتا ہے۔ ایسے موقع پر جب اس قسم کی سفارا ہو جائے، جبکہ دونوں طرف کے فیصلے ہو جائیں کہ ہم اپنے موقف کو نہیں چھوڑیں گے، جب نیکیوں پر قائم لوگ یہ عہد کر لیں کہ ہم صبر خدا کی خاطر اختیار کریں گے اور جو کچھ بھی ہو، جو قیمت بھی ہمیں دینی پڑے، ہم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، اور خدا کی محبت نے جو نیکیاں ہمیں عطا کی ہیں ہم ان کی حفاظت کریں گے، تو اس کے مقابل پر دشمن اگر غالب ہے تو وہ لازماً پوری قوت صرف کرے گا کہ جس طرح بھی ہو اس مقام سے مومنوں کو ہٹا دیا جائے۔ یہ جب سفارائی پوری قوت کے ساتھ ہوتی ہے، پورے عزم کے ساتھ ہوتی ہے، تو پھر اس کا انجام لازماً یہ نکلتا ہے کہ ایک قوم زندہ رہتی ہے اور ایک قوم مر جاتی ہے، ایک قوم مٹنا شروع ہو جاتی ہے اور بڑی تیزی سے مٹنا شروع ہوتی ہے، اور دوسری قوم کو خدا تعالیٰ مزید قوت عطا کرتا ہے اور قوت پر قوت عطا فرماتا چلا جاتا ہے۔ لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ، یہ وہی مضمون ہے، فرماتا ہے کہ پھر زور کا فیصلہ نہیں ہوگا، خدا کی تقدیر نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایسے موقع پر بینہ کے ذریعے فیصلہ ہوگا، جس کو دلیل زندہ رکھے گی، جس کو استدلال زندہ رکھے گا، جس کو حق زندہ رکھے گا وہ بہرحال زندہ رہے گا، اور جس کے پاس نہ دلیل ہے، نہ حق ہے، نہ انصاف ہے، اسے مٹنا ہوگا۔ بس یہ وہ دور ہے جس میں ہم داخل ہوئے ہیں، چنانچہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے لہم عقبت دار۔ بظاہر یہاں کسی سفارائی کا ذکر نہیں فرمایا گیا تھا، پہلے بعض صفات حسنہ اختیار کرنے کی تلقین تھی، مگر انجام کا فرمایا یہی لوگ ہیں جو جیتیں گے، یہی لوگ ہیں جو بالآخر غالب آئیں گے۔ تو صبر سے کے لفظ میں جو باتیں پنہا تھی، جو جد و جہد مخفی تھی، اس کا کلم کھلا اظہار اسی آیت کے آخری ٹکڑے نے فرما دیا کہ صبر اس لیے کہ تم خدا کی محبت میں ایک عظیم جد و جہد میں داخل ہو چکے ہو، صبر اس لیے کہ تمہاری مخالفانہ طاقتیں تمہیں ضرور مٹانے کی کوشش کریں گی، لیکن اگر تم ان نیکیوں کو پکڑے رہو گے، اگر تم ان نیکیوں سے وفا کرو گے اور ثبات قدم دکھاؤ گے، تو خدا یہ فرماتا ہے اولئک لہم عقبی دار، یقیناً انجام کا یہی ہیں جو غالب آئیں گے، ان کے حق میں ہی فتح لکھی جائے گی۔ بس جماعت احمدیہ جس نازک دور میں سے گزر رہی ہے، مسلسل میری یہی تعلیم ہے کہ صبر کو اس تمام وسیع معنوں کے ساتھ پیش نظر رکھ کر خدا تعالیٰ کی راہوں پہ وفا دکھائیں، اور جس قدر بھی تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں خدا کی خاطر برداشت کرتے چلے جائیں اور مایوس نہ ہوں۔ فتح آپ کے اپنے اختیار میں نہیں ہے، فتح عطا کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور بعض دفعہ بہت وسیع فتح کے لیے وسیع محرکات جاری ہو چکے ہوتے ہیں جو اندر اندر کام کر رہے ہیں، کہیں آپ کو نظر آ جاتے ہیں، کہیں آپ کو نظر نہیں آتے، لیکن قومی انقلابات کے لیے بعض دفعہ وسیع پروگرام خدا کے پیش نظر ہوتے ہیں، اور ان وسیع پروگراموں کے انجام تک پہنچنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہے۔ بہت سے کمزور رستے میں ہی ہمت ہار بیٹھتے ہیں اور کنارے پہ بیٹھ جاتے ہیں یا رستے بدل لیتے ہیں، تو یہ سارا مضمون شروع سے آخر تک صبر کا متقاضی ہے، اور رمضان میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع فراہم فرما دیا کہ ہم اس صبر کو پہلے سے بڑھ کر اختیار کریں اور زندگی کے ہر شعبے میں صبر کا نمونہ دکھائیں۔ رمضان کا دور وہ دور ہے جس میں تمام انسانی صلاحیتیں صبر چاہتی ہیں، زندہ رہنے کے لیے قوت کی ضرورت ہے، ایک انرجی کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے پانی اور کھانا یا اس جس جو بھی شکلیں اس کی ہوں، پانی کی بجائے دودھ ہو، یا جن لوگوں کو جوس کی عادت ہے وہ جوس پیتے ہوں،
बहरहाल एनर्जी जिसकी इंसान को जिंदा रहने के लिए जरूरत है उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं। रमजान शरीफ में इंसान हर कुव्वत से जो उसकी जिंदगी के लिए जरूरी है मुंह मोड़ लेता है अल्लाह के चेहरे की खातिर, अल्लाह के मुंह की खातिर, और सब्र दिखाता है। और ये सब्र बाज मुल्कों में प्यास के लिए प्यास की आजमाइश ज्यादा कड़ी शक्ल में पेश करता है और बाज मुल्कों में भूख की आजमाइश ज्यादा कड़ी शक्ल में पेश करता है। जितना आप शिमाल में जाते चले जाएं उतने दिन लंबे होते चले जाते हैं। और शदीद प्यास में इंसान शदीद भूख में इंसान मुबतला हो जाता है। बाज दोस्तों ने मुझे लिखा नॉर्वे से पीछे जब और भी दिन लंबे थे ज्यादा गर्मियों में रोजे आ रहे थे कि इतना लंबा दिन हो गया है और दफ्तर में काम करना होता है या बाज फैक्ट्रियों में हमने काम करना होता है कि रोजा खुलते खुलते मौत आंखों के सामने आ खड़ी होती है, इस कदर शदीद तकलीफ में से गुजरना पड़ता है। तो सब्र वहां भी जरूरी है और पाकिस्तान में निस्बतन दिन छोटे हैं मगर वहां गर्मी बहुत शदीद हो जाती है बाज दिनों में, और इस तरह दिन और रातें आपस में बदलते रहते हैं और सब्र के पैमाने भी साथ साथ बदलते रहते हैं। फिर अपनी आम आदात को छोड़ना, रोजमर्रा की इंसान की बाज आदात हैं, बाज खाने की खास किस्म की आदात हैं, बाजों को चाय की आदत है, बाजों को और कई किस्म की आदात हैं, वो सारी इस हिस्से में तर्क करनी पड़ती हैं। फिर अपनी जुबान पे पहरे लगाने पड़ते हैं, अपनी आदात के रोजमर्रा के दस्तूर को बदलकर उसमें कुरान करीम की तिलावत को ज्यादा दाखिल करना है, इबादतों को ज्यादा दाखिल करना है। अगर पहले खास इबादत की आदत नहीं थी, जिनको पांच वक्त नहीं थी पूरी उनको लाजमन रोजे में पांच वक्त की इबादत करनी पड़ती है, जिनको तहज्जुद की आदत नहीं थी उनको तहज्जुद के लिए उठना पड़ता है। गर्जे के जिंदगी का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जिस पर रोजा असरअंदाज ना हो। मियां बीवी के ताल्लुकात हैं और दोस्तों के ताल्लुकात हैं, सब पर रोजे का असर पड़ता है और हर जगह सब्र की जरूरत है। तो रमजान मुबारक में अपने सब्र का पैमाना बढ़ाएं और रोजे से खुसूसियत के साथ ये फायदा हासिल करें और इरादतन अपने तमाम ख्वाहिशात पर इस तरह नजर रखें कि हर ख्वाहिश की कुर्बानी में आपके सब्र का मयार पहले से बुलंदतर हो जाए। बहुत ही अजीम शान ये खुदा ताला की खातिर एक जिस तरह छावनी में फौजों को महारत दी जाती है उस तरह खुदा की रजा की खातिर सब्र की महारत के दिन हैं ये, और हर तरफ खुदा ने मोमिनों के लिए छावनी डाल दी है। इसका फायदा रमजान मुबारक में खुसूसियत के साथ होगा क्योंकि यहां तो सब्र के साथ इसका जिक्र नहीं है मगर कुरान करीम ने दूसरी जगह सब्र के मजमून के साथ दुआ को बांधा है, और जितना ज्यादा सब्र बढ़े उतना ही ज्यादा दुआ में कुव्वत पैदा हो जाती है। और बाज जगह खुदा ताला ने सब्र के मजमून के साथ नसीहत को बांधा है, जितना ज्यादा सब्र में कुव्वत पैदा हो जाए उतना ही ज्यादा इंसान की नसीहत में कुव्वत पैदा हो जाती है, और ज्यादा अहल हो जाता है नसीहत करने के, और वो नसीहत जो साहिब सब्र करता है उसे लोग सुनते भी हैं और उस नसीहत का फायदा भी पहुंचता है क्योंकि नसीहत में ऐसा शफारता नहीं है। तो जमात अहमदिया के कयाम के जितने भी मकासद हैं उन सब का इस आयत में बयान करदा मजमून से ताल्लुक है, और रमजान मुबारक में खुसूसियत के साथ हमारी जिंदगी के हर शोबे पर यह आयत हावी हो जानी चाहिए। जहां तक दुश्मन की कोशिशों का ताल्लुक है रमजान मुबारक में कम होने की बजाय वो और ज्यादा मनफी शक्ल में बढ़ जाती हैं। जहां तक कलमे हक से रोकने के लिए और नेकियों से बाज रखने के लिए मुआनदाना कोशिशों का ताल्लुक है वो रमजान मुबारक में और भी ज्यादा जोर दिखाने लगती हैं क्योंकि रमजान मुबारक में, यानी जहां तक मुसलमानों का ताल्लुक है, रमजान मुबारक में
ऐसे ऐसे लोग भी मस्जिदों में पहुंचने लग जाते हैं जिन्होंने कभी सारा साल अपनी शक्ल नहीं दिखाई होती मस्जिद को या मस्जिद की शक्ल नहीं देखी होती। वो लोग जो घरों में भी नमाज नहीं पढ़ते वो भी रमजान के महीने में मस्जिद में आने जाने लगते हैं, आने जाना शुरू कर देते हैं। और फिर बाज जुमे तो ऐसे आते हैं जबकि सारे साल में जिन लोगों ने एक भी नमाज न पढ़ी हो वो उन जुमों में पहुंच जाते हैं और रमजान मुबारक में मस्जिदें भर के, उनके सेन भर के, इतनी जगह भी बाकी नहीं रहती कि सेन में इंसान सजदे कर सके, बाहर निकल जाते हैं, गलियों में खेमे लग जाते हैं, ताने जाते हैं और शामियाने जगह जगह आपको दिखाई देंगे कि आज ये जुमातुल विदा है, इसलिए बड़ी कसरत के साथ लोग बात कर रहे हैं। तो सारे लोग कहां थे इससे पहले, जुमातुल विदा से पहले या बाद आम जुमों में भी अगर वो नमाजी होते तो हर जुमे पर यही कैफियत होनी चाहिए थी। तो ये वो लोग हैं जो सारा साल गायब रहने वाले हैं और बाद जुमों में तो बहुत ही खसूसियत के साथ ये मस्जिदों में हाजिर होते हैं। ऐसे मौके पर इनको इश्तियाल दिलाने के लिए बाज दुश्मनों को बहुत ही अच्छा मौका मैसर आ जाता है और वो खुदा ताला के घरों को खुदा ताला की मोहब्बत पैदा करने की बजाय खुदा ताला के नाम पर खुदा के बंदों से नफरतें पैदा करने के लिए इस्तेमाल करने लगते हैं। इसलिए और भी ज्यादा हमें सब्र की जरूरत पेश आएगी। सारी दुनिया में कई ऐसी मस्जिद होंगी जिन्हें महज खुदा के नाम पर नफरत पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और नफरत उन बंदों से जो खुदा से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। अजीब कैफियत है दुनिया के पागलपन की कि वो लोग जो खुदा के नाम पर जीते और खुदा के नाम पर मरते हैं, जिनकी जिंदगी का हर शोबा अल्लाह की मोहब्बत में डूब जा चुका होता है, जो खुदा की मोहब्बत की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार होते हैं, उनके खिलाफ खुदा के नाम पर नफरत की तालीम दी जाती है। और रमजान मुबारक में ये नफरत और भी ज्यादा बाज़ औक़ात जोश दिखाने लगती है। इसलिए रमजान में खसूसियत के साथ जमात अहमदिया के सब्र की आजमाइश भी है और जमात अहमदिया को सब्र की प्रैक्टिस यानी कोशिश करके इसके मेयार को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर जमात ऐसा करे तो जैसा कि मैंने बयान किया था, सब्र कुरान करीम से साफ पता चलता है कि साबिर लोगों की नसीहत जरूर असर दिखाती है। आपकी नसीहत जो सब्र के नतीजे में पैदा होगी उसमें बहुत गैर मामूली कुव्वत पैदा हो जाएगी। और जैसा कि कुरान करीम से पता चलता है, सब्र करने वालों की दुआएं बहुत ज्यादा मकबूल होती हैं बनिस्बत बेसब्रों की दुआओं के। कुरान करीम ने अजीब तरह इस मजमून को बयान फरमाया है। बाद जगह यह फरमाया कि शदीद बेसब्रा होगा तो उसकी दुआ कबूल करूंगा, यानी जिसे मुसीबत की शिद्दत बेसब्र कर दे। और बाद जगह यह फरमाया कि साहिब सब्र हैं जो साहिब अजम हैं, साहिब सब्र हैं जिनके साथ खुदा की रहमत होती है, जिनकी दुआओं को खुदा कबूल फरमाता है और उनके साथ रहता है। तो बजाहिर इसमें तजाद है लेकिन दरहकीकत तजाद नहीं है। जो खुदा की खातिर मुस्तकिल सब्र दिखाने वाले हैं उनकी तो हमेशा दुआएं कबूल होती, लेकिन वो लोग जो सब्र से आ रही हों उनकी हमेशा दुआएं कबूल नहीं होती। उनके मुतल्लिक कुरान फरमाता है उनकी उसी वक्त होती हैं जबकि मुसीबत हद से बढ़ चुकी होती है और मुस्तर हो जाते हैं। वो किसी पहलू करार नहीं आता, चैन नहीं आता, तब वो दुआ करते हैं। और खुदा ताला जो कि बे इंतहा रहम करने वाला है इसलिए वो उस इस्तरार को की हालत को रहम की नजर से देखता है और उनकी दुआ कबूल कर लेता है। तो बज़ाहिर कुरान करीम में बेसब्रों की दुआ कबूल करने का जिक्र है लेकिन हकीकत में मुराद यह है कि बेसब्री अगर इंतहाई दुख के नतीजे में पैदा हो तो जब भी ऐसा वाकया हो खुदा ताला रहम की नजर डालता है, मगर वो रहम की नजर उस वाकया से ताल्लुक रखती है और आम हालात में वो ऐसा शख्स जो बेसब्रा हो और खुदा से बेताल्लुक हो वो उस रहम की नजर से महरूम रहता है। लेकिन साहिब सब्र वो हैं जिनकी हर हरकत और हर सुकून पर खुदा के प्यार की नजर पड़ती है।
साहिब सब्र वो हैं जिनकी दुआएं दिन को भी कबूल होती हैं और रात को भी कबूल होती हैं, बैठे हुए भी कबूल होती हैं और खड़े हुए भी कबूल होती हैं, बिस्तरों पर आराम करते हुए भी कबूल होती हैं और रास्ता चलते हुए भी कबूल होती हैं। बल्कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम तो फरमाते हैं कि जब वो सोए हुए होते हैं उस वक्त भी उनकी दुआएं कबूल हो रही होती हैं, वो दुआएं भी कबूल हो रही होती हैं जो भी अल्फाज में ढली नहीं होती। एक महज तमन्ना पैदा हो, तमन्ना बन के दिल में करवटें बदल रही होती हैं और अल्लाह ताला उन्हें भी कबूल फरमा लेता है। बस बेसब्री का इंतजार न करें, ये इंतजार न करें कि मुसीबत इंतहा को पहुंचे तो फिर जब खुदा ताला गहम ऐसा जोश मारता है कि काफिर और मोमिन हरेक की दुआ कबूल कर लेता है, उस वक्त तो आपकी दुआ सुनी जाए। साहिब सब्र बने ताकि हर हालत में आपकी दुआ कबूल की जाए। लेकिन इसका यह मतलब हरगिज नहीं कि दुआ की कबूलियत के नतीजे में अगर खुदा ताला ने आपकी फतह का कोई अजीम मंसूबा बनाया है उसके वक्त टल जाए, उसकी तरतीब बदल जाए। जो वसीतर मजमून है जो वसीतर मंसूबे हैं खुदा ताला के बाद मजहबी कौमों की फतूहात के, वो मंसूबे अपने खद्दो खाल में तब्दील नहीं हुआ करते। उन मंसूबों ने बहरहाल उसी तरह जारी रहना है जिस तरह खुदा ने एक किसी कौम पर फजल करने का फैसला फरमा लिया है। हां, उसकी तफासील में खुदा ताला की रहमत के साए इंसान को सहारा देने के लिए जगह जगह मुयस्सर आने लगते हैं। ईसाइत की इब्तदाई तारीख पर आप नजर करें, खुदा ताला ने ईसाइत की फतह के लिए एक बड़ा वसी मंसूबा बनाया था जो कई सदियों पर फैला हुआ था और उसका कई ममालिक से ताल्लुक था और फिर उसका असर हजारों साल तक जारी रहना था। उस दौर में साहिब सबर इब्तदाई ईसाई ऐसे भी थे जिनका कुरान करीम ने इंतहाई तारीफ के साथ जिक्र फरमाया है, जिनको आप असहाबे कहफ के नाम से जानते हैं। कौन कह सकता है कि उन साहिब सबर लोगों की दुआएं कबूल नहीं हो रही थी? कौन कह सकता है कि उन्हें उनके लिए तस्कीन के सामान मुयसर नहीं आ रहे थे? कौन कह सकता है कि वक्तन फवक्तन उनकी दुआओं के नतीजे में उनकी दुश्मनों को सजाएं नहीं मिली? लेकिन इसके बावजूद वो मंसूबा तब्दील नहीं हुआ। जो उसका वक्त मुकद्दर था वही वक्त मुकद्दर रहा, क्योंकि उसके नतीजे में इनामात ने बहुत वुसअत के साथ एक ऐसी बिरखा के तौर पर बरसना था जो एक शहर या एक इलाके के लिए या एक मुल्क के लिए नहीं होती, बल्कि बाज दफा पूरे बर आजम को ढांप लेती। इसी तरह ईसाइत के साथ खुदा ताला का इब्तदाई ईसाइत के साथ जो जब तक उसका एक हिस्सा साले हालत में रहा, खुदा ताला का यही सलूक रहा और एक वसी मंसूबा था जिसका कुरान करीम में जिक्र फरमाया गया है कि कमोबेश 300 साल से कुछ ज्यादा अरसा तक वो मंसूबा जारी रहा और बिलआखिर ईसाइत की आखिरी फतह पे मुंतज हुआ। और वो ऐसी अजीम फतह है कि बहुत कम मजाहिब को ऐसी अजीम फतह नसीब हुआ करती है, इतनी वसी कि ईसाइयों को तकरीबन सारी दुनिया पर गलबा नसीब हो गया और इतना लंबा अरसा कि नस्लन बादा नस्लन वो गलबा न सिर्फ जारी रहा बल्कि सदियों के बाद सदियां जारी रहा, हजार साल के बाद हजार साल जारी रहा। बाहर की कौम दूसरी कौमों के हालात बदल गए, उन्होंने उसी दौर में पैदा हुई, तरक्की की और फिर तनजुल का शिकार हो गए, सफा हस्ती पर उभरी और बाल नकूस छोड़कर फिर मिट गई। लेकिन ये गलबा है जो आज तक जारी है और अभी तक इस गलबे से जो बदशक्ल इख्तियार कर चुका है निजात पाने की दूसरी कौमों को रानी नजर आ रही। तो खुदा ताला के जो मंसूबे हैं वो बाज दफा बहुत ही अजीम और बहुत ही वसी होते हैं और इंसानी जिंदगियां उसके मुकाबले पर बहुत ही महदूद, बल्कि इतनी महदूद होती हैं कि उनको अपने कल की भी खबर नहीं होती कि कल क्या उनके लिए मुकद्दर है। और वो समझते हैं कि ये साया जो है गमों का या फिक्रों का ये तो टल ही नहीं रहा, कहां गए खुदा के वादे। हालांकि बाज वादे ऐसे हैं जिनका दूर से ताल्लुक है,
और देश से ताल्लुक है, लेकिन इसके बावजूद साहिब सब्र लोगों को खुदा अपनी रहमत के छींटों से महरूम कभी नहीं रखता। इसलिए अगर इस तकलीफ के दौर में आप साहिब सब्र हो जाएंगे तो खुदा की स्कीम का नक्शा तो नहीं बदल सकेंगे। जो वक्त उसके यहां मुकद्दर है, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के आखिरी गलबे का वक्त, उस वक्त को आप आगे पीछे नहीं कर सकेंगे। वो एक तकदीर है जो खुद ब खुद अनफोल्ड हो रही है और बड़ी वसी तकदीर है, लेकिन उस आखिरी गलबे के इंतजार में आपका वक्त अच्छा कटेगा। फिर खुदा की मोहब्बत की चाशनी आप महसूस करेंगे जिंदगी में, रोजमर्रा खुदा तआला अपने कुर्ब के जलवे आपको दिखाता चला जाएगा और आपके सब्र को इसी दुनिया में, इसी जिंदगी में ऐसे मीठे फल लगेंगे कि महज वादों के इंतजार में नहीं जिएंगे, बल्कि उन वादों को अपनी जिंदगी में किसी न किसी शक्ल में पूरा होते भी देखते रहेंगे। छोटे पैमाने पर आपको वक्ती गलबे भी नसीब होंगे, छोटे पैमाने पर आपको खुदा तआला के कुर्ब के निशान इस तरह दिखाई देंगे कि आप यकीन से भरते चले जाएंगे, यानी आपके दिल यकीन से भरते चले जाएंगे कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं एक जिंदा कादिर मुतलक हस्ती की खातिर कर रहे हैं और वो हमारे साथ है, वो कभी हमारा साथ नहीं छोड़ती। इसलिए सब्र आसान हो जाएगा अगर दुआओं के साथ लिल्लाह सब्र करेंगे तो यह आसान हो जाएगा। अगर लिल्लाह सब्र नहीं करेंगे तो सब्र तो फिर भी करना पड़ेगा। और यही वो आखिरी बात है जो मैं खोलकर आपके सामने रखना चाहता हूं। सब्र उब्तिगा वजहिल्लाह फर वजह रब्बिहिम, फरमाया कि अल्लाह के चेहरे की खातिर सब्र, अल्लाह के मुंह की खातिर सब्र करो, या वो सब्र करते हैं। सवाल यह है कि खुदा के मुंह की खातिर अगर खुदा मजहबी कौमें सब्र ना करें तो क्या उनके हालात बेहतर हो सकते हैं? अमरे वाकया यह है कि खुदा के मुंह की खातिर सब्र करना बेहतरीन सब्र है, क्योंकि इसके नतीजे में सब्र खुद आसान हो जाता है। अगर खुदा के मुंह की खातिर सब्र नहीं करेंगे तो जैसा कि मैंने बयान किया है, बाज मंसूबे बड़े वसी होते हैं, उनको आप तब्दील नहीं कर सकते। नतीजा यह होगा कि उन दुखों में से तो आपको फिर भी गुजरना पड़ेगा, उन मुसीबतों का तो आपको फिर भी शिकार होना पड़ेगा, मगर एक बेलज्जत जिंदगी होगी। तकलीफ तकलीफ होगी, मगर कोई प्यार करने वाला अपनी रहमत का फाया आपके दिल पर नहीं रखेगा। फिर इसलिए सब्र करें अल्लाह की मोहब्बत के नतीजे में, और याद रखें कि इसके बगैर सब्र होना भी नहीं आपसे। तकलीफ उठाएंगे, वावेला करेंगे, अपने ईमान का नुकसान करेंगे, अपनी जान का नुकसान करेंगे और हासिल कुछ भी नहीं होगा। इसलिए एक ऐसा दौर है जहां आपके लिए कोई और रास्ता ही बाकी नहीं रहा, एक ही रास्ता है, अल्लज़ीना सबरु इब्तिगा वजह रब्बे, अपने रब के मुंह की खातिर, उसके प्यार की खातिर सब्र कर जाओ और फिर इसके नतीजे में अल्लाह का प्यार बढ़ाते चले जाओ। फिर देखोगे कि किस तरह खुदा तआला का फजल तुम्हारे ऊपर साया बनकर आता है, वो साया रहमत बनकर तुम्हारे साथ वफा करता है, तुम्हें कभी नहीं छोड़ता, तुम्हारी हिफाजत फरमाता है। और ये एक ऐसा तजुर्बा है जिसमें से हर सब्र करने वाला गुजरता है, सिर्फ जमात नहीं गुजर रही होती। कोई भी ऐसा खुदा की खातिर सब्र करने वाला नहीं है जिसको इस सब्र के दौरान अल्लाह की रहमत के फल नसीब नहीं हो रहे होते। वही रहमत के फल हैं, वही खुदा के प्यार के फल हैं जो उसकी सब्र की तकवियत के मुझे बनते हैं, जो उसके रास्ते को आसान करते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि इस रस्ते की जितनी भी मुसीबतें हैं और जब तक नहीं हैं, हमें उनके लिए सब्र अता करे और अपने प्यार का सब्र अता करे, अपनी मोहब्बत का सब्र अता करे, क्योंकि सब्र है ही वही जो लेने के लायक है, जो कबूल करने के लायक है। बाकी सब्र की तो कोई हैसियत और कोई वक्त नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله نماز جمعہ کے بعد کچھ فوج شدگان کی نماز جنازہ غائب ہوگی. پہلے مکرم علی بھائی پارا پیا کا نام ہے جو کینیا کے رہنے والے تھے. 1941 میں اسماعیلیہ فرقہ سے احمدی ہوئے. کروڑ پتی خاندان تھا اور ان کے والد نے سختیاں بھی کیں اور کروڑوں کا لالچ بھی دیا اور پھر ان سب لالچ بھی دیا اور پھر چونکہ انہوں نے قبول نہیں کیا اس لیے ہر قسم کی دولت سے محروم بھی کر دیا. لیکن خدا کے فضل سے ثابت قدم رہے اور بہت ہی نیک دعا گو انسان تھے. ان کی وفات کی وہاں سے اطلاع ملی ہے. محمد رفیق صاحب آف لاہور, محمد سعید صاحب انجینئر راول پنڈی کے والد تھے اور محمد سعید صاحب کو ایک لمبا عرصہ خدام الحمدیہ میں خدمت کی توفیق ملی ہے. قائد لاہور بھی ہوا کرتے تھے اور ویسے بھی سلسلے میں مختلف کاموں میں ہمیشہ بڑے خلوص سے وقت دیتے رہے ہیں. ان کے والد کو میں جانتا ہوں, بہت نیک اور سادہ مزاج انسان تھے اور اچھی تربیت کی ہے بچوں کی. فہمیدہ افضل صاحبہ بنت محمد افضل صاحب آف سرگودا, ان کے لیے ان کی درخواست کی ہے اکبری اسماعیل صاحبہ نے, جن کو آپ جانتے ہیں سارے ہندوستان کے لوگ. یہ ان کی بھتیجی تھیں جو عین جوانی کے عالم میں وفات پا گئیں. مکرم خلیل بٹ صاحب آف جموں کشمیر, ان کے لیے کشمیر سے نماز جنازہ غائب کی درخواست آئی ہے. طاہرہ فوزیہ کے متعلق مرزا محمد اکرم صاحب اب لیسٹر نے درخواست کی ہے کہ 18 سال کی بہت نیک بچی ایف اے کی طالبہ تھیں, آگ کے حادثے میں وفات پا گئیں. مکرم عبدالسلام صاحب خان ابن ملک عبداللطیف خان صاحب مردان کے متعلق نازر صاحب اعلی قادیان ملک صلاح الدین صاحب نے درخواست کی ہے کہ ان کی نماز جنازہ غائب پڑھائی جائے, ان کے ہمزلف تھے. اسی طرح مکرم اہلیہ صاحبہ مکرم محمد ابراہیم صاحب فاروق آباد کے متعلق بھی درخواست کی گئی ہے اور بشیرہ بیگم صاحبہ اہلیہ محمد نواز صاحب سیکٹری مال چکنو پنیار جو موسیہ تھیں, ان کے متعلق بھی نماز جنازہ غائب کی درخواست آئی ہے. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.